हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू दी टेक इंस्टीट्यूट। फ्रेंड्स, आज हम लोग सिंपल पेंडुलम, वेव मोशन एंड साउंड के पार्ट 2 करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स इसका पार्ट 1 में न्यूमेरिकल कुछ किए थे, आज पार्ट 2 में कुछ न्यूमेरिकल करेंगे। तो फ्रेंड्स देखते हैं पहला क्वेश्चन। फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन कह रहा है दोलन करती किसी वस्तु की आवृत्ति 5 प्रति सेकेंड है। ओके फ्रेंड्स, 5 प्रति सेकेंड मतलब 1 सेकेंड में 5 बार दोलन कर रहा है, तो उसका फ्रिक्वेंसी क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? आवृत्ति 5 हो जाएगा। और कह रहा फ्रेंड्स उसका आवर्तकाल, तो हमें पता फ्रेंड्स आवर्तकाल क्या होता है, आवर्तकाल है वो 1/, फ्रिक्वेंसी होता है। ओके, तो आवर्तकाल पूछा है तो 1/, फ्रिक्वेंसी 5 है, तो क्या हो जाएगा 0.2 सेकेंड। ओके, ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो आगे देखते हैं फ्रेंड्स और क्वेश्चन। फ्रेंड्स कह रहा है कि घड़ी में घंटे वाली सुई का आवर्तकाल होता है, कितना हो जाएगा फ्रेंड्स? आवर्तकाल मतलब कि पूरा चक्कर करने में कितना समय लगता है। ओके, एक चक्कर करने में पूरा कितना समय लगता है, तो 12 घंटे समय लगेगा घंटे वाली सुई को। ओके फ्रेंड्स, घंटे वाली सुई क्या होता है, 12 घंटे में एक चक्कर पूरा कर लेता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन कह रहा है घड़ी की सुइयों की गति होती है किस तरह से फ्रेंड्स? फ्रेंड्स एक कह रहा दोलन गति, एक कह रहा आवर्त गति, एक कह रहा सरल आवर्त गति। तो फ्रेंड्स क्या होता है कि घड़ी की सुई जो है वो आवर्त गति करती है, सरल आवर्त गति नहीं करती। क्यों फ्रेंड्स? सरल आवर्त गति करने के लिए क्या है फ्रेंड्स कि किसी उसमें जो फ्रेंड्स क्या होता है कि सरल आवर्त गति में किसी पॉइंट के अबाउट जो है वो क्या करना चाहिए, इधर उधर होना चाहिए मोशन। ओके फ्रेंड्स, किसी पॉइंट के अबाउट। इसमें क्या है फ्रेंड्स, घड़ी क्या है वो सर्कल में मूव करती है इस तरह से, तो किसी पॉइंट के अबाउट जो है वो लेफ़्ट राइट इस तरह से मोशन नहीं करती जिस तरह से पेंडुलम करता है। तो फ्रेंड्स पेंडुलम इस तरह से क्या होता है, किसी पॉइंट के अबाउट इस तरह से आगे पीछे उसके गति करता है, इसलिए ये सरल आवर्त गति हो जाता है। तो दोलन गति भी कुछ इसी तरह से होता है फ्रेंड्स, तो इसमें क्या हो जाएगा, आवर्त गति हो जाएगा। आवर्त गति के लिए क्या होना चाहिए कि एक निश्चित समय में फिर क्या होना चाहिए फ्रेंड्स, आके फिर उसी स्थान पे आना चाहिए वस्तु जहाँ से चला था, तो एक निश्चित समय। तो घड़ी में इस तरह से होता है कि जहाँ से सुई चलता है फिर वहीं पे एक निश्चित समय बाद आ जाता है, तो वो निश्चित समय फिक्स रहता है हर कि इतने अंतराल पे घड़ी की सुई इतने समय में आ जाएगी। तो इस तरह से क्या फ्रेंड्स आवर्त गति हो गया। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, एक कण 20 सेकंड में 10 कंपन करता है, तो इसका आवर्तकाल कितना हो जाएगा? आवर्तकाल क्या होता है फ्रेंड्स कि एक कंपन करने में लगा समय, तो 10 कंपन करने में 20 सेकंड लग रहा है। ओके फ्रेंड्स, एक कंपन करने में कितना लगेगा, 2 सेकंड लगेगा। ओके, अगला देखते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सरल आवर्त गति करते हुए एक कण की साम स्थिति से 4 सेंटीमीटर दूर पर त्वरण 16 सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर है, तो इसका आवर्तकाल क्या होगा? ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स हमें एल का मान दे दिया है, ओके 4 सेंटीमीटर, और इसमें त्वरण दिया फ्रेंड्स, तो जी का मान ना दे के हमें त्वरण दे दिया, ए दे दिया है। ओके फ्रेंड्स, तो जी का मान ना दे के ए का मान दे दिया 16। इसका यूनिट भी फ्रेंड्स सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर है। ओके, तो सेंटीमीटर में है तो हमें यूनिट चेंज करने की जरूरत नहीं क्योंकि दोनों सेंटीमीटर में दिया है। तो आवर्तकाल का फार्मूला फ्रेंड्स हम जानते हैं टी बराबर 2π√L/जी। तो फ्रेंड्स जी भी एक्सीलरेशन है, अगर जी न दे के कोई दूसरा एक्सीलरेशन दे देता तो उसको भी हम रख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो टी बराबर 2π मान रखते फ्रेंड्स, √L का मान दे दिया फ्रेंड्स 4 सेंटीमीटर, अपान जी का मान दे दिया फ्रेंड्स 16। तो इस तरह से 4 एकम 4, 4 चौक 16, तो 4 बार में चला गया, तो क्या आ जाएगा फ्रेंड्स 2π√1/4। तो इस तरह से इसको सॉल्व करेंगे, क्या हो जाएगा 2π/2, तो 2 से कट गया, तो आवर्तकाल कितना आ गया पाई, यानी पाई का मान कितना आता है फ्रेंड्स 3.141। तो इस तरह से देखेंगे आंसर हमारा ए सही हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन कह रहा है सरल आवर्त गति में क्या स्थिर रहता है? तो फ्रेंड्स क्या स्थिर रहता है? आवर्तकाल स्थिर रहता है। ओके फ्रेंड्स, गतिज ऊर्जा चेंज होती रहती है क्योंकि गति चेंज होता रहता है, कहीं जीरो होता है कहीं मैक्सिमम भी। आयाम भी फ्रेंड्स हमारा चेंज होता रहता है। क्यों फ्रेंड्स? अगर इस तरह से हम एक सरल लोलक बना लें, ओके, अगर फ्रेंड्स हम यहाँ पे जी ग्रेविटी नीचे काम कर रहा है इस तरह से, और इसकी लंबाई एल है, तो एल और जी कांस्टेंट है फ्रेंड्स। अगर फ्रेंड्स यहाँ से छोड़ेंगे इस लोलक को तो इसका आवर्तकाल ये हो जाएगा। अगर फ्रेंड्स और ऊपर ले जाकर छोड़ेंगे इस लोलक के तो इसका आयाम क्या होगा फ्रेंड्स? आयाम बढ़ जाएगा। सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ से छोड़ेंगे तो इस तरह से आयाम यहाँ हो जाएगा, और ऊपर ले जाकर छोड़ेंगे तो आयाम बढ़ जाएगा। तो आयाम हमारा स्थिर नहीं है फ्रेंड्स, लेकिन फ्रेंड्स क्या आवर्तकाल वो स्थिर रहता है।
फ्रेंड्स लोलक को अगर इस तरह से यहाँ से ले जाकर छोड़े चाहे यहाँ पे ले जाकर छोड़े, आवर्तकाल जो है वो सेम ही आएगा। ओके फ्रेंड्स, सेम समय वो अपना फिर से एक चक्कर पूरा कर लेगा। तो अगला देखते फ्रेंड्स, अगला कह रहा है सरल आवर्त गति किस भौतिक राशि के संरक्षण पर आधारित है। तो किसके संरक्षण पर आधारित है फ्रेंड्स? आवर्तकाल के। ओके, इसमें आवर्तकाल क्या है वो नहीं बदलता है। ओके फ्रेंड्स, किसी स्थान पे यानी t बराबर 2π√L/g, अगर फ्रेंड्स इस तरह से अगर सॉरी फ्रेंड्स फिर से लिख दे रहा हूँ, t बराबर 2π√L/g में फ्रेंड्स अगर त्वरण कांस्टेंट है, L कांस्टेंट है, तो आवर्तकाल नहीं बदलेगा कभी, आवर्तकाल सेम रहेगा तब तक जब तक कि रस्सी या फिर जो विस्थापन की लंबाई न बढ़ाया जाए और क्या फ्रेंड्स कि गुरुत्वीय त्वरण का मान न चेंज किया जाए। ओके फ्रेंड्स, तो इस तरह से आवर्तकाल के संरक्षण के सिद्धांत पे काम करता है क्या? सरल आवर्त गति। तो सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं। तो फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कह रहा है विस्थापन का मान बढ़ने पे। ओके फ्रेंड्स, विस्थापन का मान बढ़ने से, तो फ्रेंड्स विस्थापन का मान बढ़ने से क्या होगा फ्रेंड्स? दोलन का आवर्तकाल क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? वो बढ़ जाएगा। ओके फ्रेंड्स, विस्थापन का मान बढ़ने पे दोलन का आवर्तकाल बढ़ जाएगा। किस तरह फ्रेंड्स? फ्रेंड्स ये कहा है कि दोलन का आवर्तकाल। ओके फ्रेंड्स, सरल आवर्त गति का इसमें बात नहीं किया है, इसमें दोलन कहा है। तो दोलन में क्या होता है फ्रेंड्स? जितना विस्थापन बढ़ाएंगे आवर्तकाल उतना क्या हो जाएगा हमारा? बढ़ता चला जाएगा। ओके, उतना ज़्यादा समय लगेगा एक चक्कर पूरा करने में, जितना ज़्यादा विस्थापन लगेगा। अलग देखते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स कह रहे हैं त्वरण का मान बढ़ने पर आवर्तकाल का मान क्या होगा? फ्रेंड्स त्वरण का मान बढ़ने पर आवर्तकाल का मान क्या हो जाएगा? वो घट जाएगा। जितना ज़्यादा त्वरण रहेगा फ्रेंड्स उतना जल्दी क्या होगा? आवर्तकाल पूरा हो जाएगा, मतलब एक चक्कर लगाने में उतना कम समय लगेगा। ओके फ्रेंड्स, तो अगला देखते हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? घट जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स सरल आवर्त गति में किसी कण का विस्थापन धीरे धीरे घटता है तो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? उसका आवर्तकाल भी धीरे धीरे कम हो जाएगा। ओके, आवर्तकाल भी धीरे धीरे कम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स कह रहा है कि पृथ्वी पर एक सरल लोलक का आवर्तकाल 2 सेकंड है। ओके फ्रेंड्स, 2 सेकंड। फ्रेंड्स 2 सेकंड किसका होता है? सेकंड लोलक का आवर्तकाल। ओके, यदि इस सरल लोलक को चंद्रमा पर ले जाया जाए तो आवर्तकाल का मान क्या हो जाएगा? और दे दिया फ्रेंड्स चंद्रमा पे जो है जी का मान 1/6 गुना होता है पृथ्वी की अपेक्षा। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को इस तरह से क्वेश्चन एक पहले भी सॉल्व किया मैं, लेकिन फिर बता दे रहा हूँ मैं फ्रेंड्स। तो क्या था फ्रेंड्स? t बराबर 2π√L/g। ओके, तो इसमें फ्रेंड्स क्या देखेंगे हम? t और 1/√g में रिलेशन देखेंगे। ओके, बाकी हमारा सब कांस्टेंट है, लोलक सेम है। ओके, वही लोलक को ले जाया जा रहा है चंद्रमा पे। तो देखते हैं इस तरह से करेंगे फ्रेंड्स तो क्या हो जाएगा? t2 अपान में t1 इक्वल टू अंडर रूट में g1 अपान में g2। ओके, इस तरह से हो जाएगा। तो फ्रेंड्स हमें t2 निकालना है, दूसरा आवर्तकाल निकालना है चंद्रमा पे। तो t2 इक्वल टू t1 यानी पृथ्वी पे जो आवर्तकाल है गुणे g1 यानी पृथ्वी पे g का मान बटे चंद्रमा पे g का मान g2। तो इस तरह से इसको सॉल्व करते हैं फ्रेंड्स। तो t1 दे दिया फ्रेंड्स 2 सेकंड हमें। ओके, और फ्रेंड्स गुरुत्वाकर्षण g का मान पृथ्वी पे g है। ओके, तो चंद्रमा पे कितना है? g/6, तो g/6 इस तरह से। तो g कट जाएगा इस तरह से फ्रेंड्स, तो ये हो जाएगा 2 और 6 ऊपर चला जाएगा फ्रेंड्स, 2√6 इस तरह से हो जाएगा। तो क्या आ जाएगा फ्रेंड्स? 2√6। ओके, तो फ्रेंड्स इसको कैलकुलेट करके देख लीजिएगा, जो पॉइंट में वैल्यू आए इस तरह से कैलकुलेट कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स लगभग कितना आ जाएगा? ये 4 से तो ज़्यादा ही आएगा फ्रेंड्स, तो 4 से ज़्यादा आएगा फ्रेंड्स। तो इस तरह से देख लेंगे फ्रेंड्स, शायद ये बी आएगा, या आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कह रहा फ्रेंड्स एक वस्तु प्रति सेकंड 55 कंपन कर रही है। ओके फ्रेंड्स, प्रति सेकंड 55 कंपन कर रही है, यानी इसकी फ्रिक्वेंसी क्या होगी फ्रेंड्स? फ्रिक्वेंसी 1 सेकंड में पूरा किए गए चक्कर तो कितना हो गया? 55 n। ओके, तथा ध्वनि का वेग दे दिया फ्रेंड्स, v दे दिया कितना? 330 मीटर पर सेकेंड। तो तरंग दैर्घ्य पूछा फ्रेंड्स, लेमडा पूछा है, लेमडा। तो हमें पता फ्रेंड्स v बराबर n लेमडा होता, यहाँ से लेमडा इक्वल टू क्या हो जाएगा? v/n हो जाएगा। ओके, तो v का मान 330 दे दिया है, 330, और n का मान 55 दे दिया है। इसको काट दे फ्रेंड्स, 11 × 55 55, 11 3 33, तो 30/5 यानी 6 आ जाएगा फ्रेंड्स आंसर। ओके, तो आंसर 6 आ जाएगा इस तरह से।
तो अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन कह रहा है पानी में उत्पत्त ध्वनि की तरंग 480 सेंटीमीटर है। ओके, इसका तरंग दैर्ध्य। ओके फ्रेंड्स, कह रहा पानी में उत्पत्ति ध्वनि की तरंग दैर्ध्य 480 सेंटीमीटर है, ध्वनि की तरंग दैर्ध्य। यदि ध्वनि का वेग 1440 मीटर पर सेकंड है पानी में, तो एक व्यक्ति द्वारा वायु में सुनी गई ध्वनि की तरंग दैर्ध्य होगी। ओके फ्रेंड्स, तो कह रहा कि तरंग दैर्ध्य क्या होगा। तो फ्रेंड्स हमें पता है कि वायु में ध्वनि की चाल क्या होता है, 332 मीटर पर सेकेंड। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स हमें पता है क्या v बराबर n लेमडा होता है। लेकिन फ्रेंड्स ये भी पता है कि अगर ध्वनि एक माध्यम में से दूसरे माध्यम में जा रहा है, एक माध्यम में से दूसरे माध्यम में जा रहा है ध्वनि, तो क्या होता है फ्रेंड्स, फ्रिक्वेंसी हमारा नहीं बदलता। ओके, जो फ्रिक्वेंसी पहले वही फ्रिक्वेंसी बाद में भी रहता। और क्या बदल जाता है फ्रेंड्स, v हमारा v से v1 से v2 हो जाता है, और लेमडा यानी तरंग दैर्ध्य भी हमारा लेमडा 1 से लेमडा 2 हो जाता है। तो फ्रेंड्स v और लेमडा चेंज होते हैं, लेकिन क्या होता है, फ्रिक्वेंसी चेंज नहीं होता है। ओके फ्रेंड्स, तो इस फार्मूले में अगर फ्रिक्वेंसी बराबर करेंगे तो क्या हो जाएगा, v अपान में लेमडा, यानी फ्रेंड्स फ्रिक्वेंसी चेंज नहीं हो रहा है, तो v अपान लेमडा, v बाई लेमडा क्या होगा हमारा, कांस्टेंट होगा, ये भी चेंज नहीं होगा, v बाई लेमडा भी। तो इसको इस तरह से लिख सकते हैं फ्रेंड्स, यानी v बाई लेमडा कांस्टेंट है, तो v अनुपाती लेमडा हो जाएगा। ओके, v अनुपाती लेमडा हो जाएगा। तो यहाँ से करेंगे तो v1 अपान में v2 इक्वल टू लेमडा 1 अपान में लेमडा 2 हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो इस फार्मूले की सहायता से हम निकाल लेंगे। तो देखते हैं फ्रेंड्स किस तरह से आएगा, इसको डिलीट कर दे रहा हूँ पहले। तो फ्रेंड्स क्या था, v1 अपान में v2 इक्वल टू लेमडा 1 अपान में लेमडा 2। ओके, तो अब इनमें क्या फ्रेंड्स, हमको तरंग दैर्ध्य निकालना है किस पे, वायु में। तो वायु में ध्वनि की चाल क्या है फ्रेंड्स, पहले जिसमें दिया जिस मीडियम में उसको लेते हैं। तो पहले पानी दिया, पानी को हम एक लेते हैं। ओके फ्रेंड्स, पानी का मीडियम को पहला मीडियम मानते हैं। 1440 हो गया, v1 1440 अपान में v2 332 मीटर पर सेकंड होता है वायु में, बराबर लेमडा 1 फ्रेंड्स 480 सेंटीमीटर दिया हुआ है, 480 सेंटीमीटर दिया हुआ है। लेमडा 2 क्या फ्रेंड्स, लेमडा 2 पानी में लेमडा 2 वायु में तरंग दैर्ध्य हमें निकालना है। ओके, तो पानी में वेग दे दिए थे फ्रेंड्स 1440 और पानी में तरंग दैर्ध्य दे दिए थे 480। हमें वायु का पता है फ्रेंड्स 332 मीटर पर सेकंड होता है वेग, तो वायु का तरंग दैर्ध्य निकल जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो इसको सॉल्व करके लेमडा 2 इस तरह से आ जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ से लेमडा 2 देखेंगे। तो फ्रेंड्स लेमडा 2 किस तरह से हो जाएगा, लेमडा 2 इक्वल टू हो जाएगा, इसको इधर ले जाएंगे तो ये इस तरह से हो जाएगा फ्रेंड्स, 480 इंटू 332। ओके फ्रेंड्स, 480 गुणे 332 बटे में ये 1440। इसको सॉल्व करते फ्रेंड्स, तो इसको 0 से 0 काट दिए, तो 12 ब्रह्म में 44 होता है फ्रेंड्स, और 12 चौके 48 होता है। ओके फ्रेंड्स, फिर यहाँ से 4 कम 4 4 3 12। तो फ्रेंड्स लेमडा 2 क्या आ जाएगा फ्रेंड्स, लेमडा 2 आ जाएगा हमारा 332 बटे में 3। ओके फ्रेंड्स, तो इसको काटेंगे तो लगभग कितना आ जाएगा फ्रेंड्स, 110। ओके फ्रेंड्स, 110 से कुछ कम आएगा, लेकिन ये लगभग 110 आएगा। तो फ्रेंड्स क्या आ जाएगा हमारा, सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, अगले वीडियो में और इसके न्यूमेरिकल करेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।